तोड़ हो गया जोनी। क्या है? मेरे दिल दे टुकड़े सीने विच बिखरे टाला इतना का काम करवा ले इसका। हाँ नहीं पता पूरा कुत्ता का भाई पूरा ट्रैक्टर हो रहा है तो बन्नी खाओगे क्या मुंह के मारते चोट तो इधर तो दिल दे टुकड़े। यार लाइट नहीं आ रही वहाँ पे लाइट का बड़ा इशू चल रहा है। मैं ना एक बार घर पे जाकर वीडियो एडिट कर लेता हूँ 12 बज गए हैं 1 या 2 बजे तक आ जाएगी वीडियो जाके एक बार वीडियो एडिट कर लेता हूँ। टायर डलवाने के बाद ना जब 14 के टायर थे जब ऐसा पता भी नहीं था भाई घर में ट्रैक्टर खड़ा है लेकिन अब तो ये लगा लो पूरा जो ये अपना पोर्शन है ना इसको अपना हरियाणवी लैंग्वेज में गैलरी बोलते हैं तो ये गैलरी भी अब बड़ी बड़ी लगने लगी है।